हेलो गाइज, आज हमने नया लैपटॉप मंगाया है तो इसकी पैकिंग आज खोलते हैं, अनबॉक्सिंग करते हैं। इसका वीडियो को आखिर तक ज़रूर बनाई रहिए। भाई साहब पूरा पूरा थक गया मैं इसको खोलते खोलते। इतना ज़्यादा पैकिंग में आया ना, इतना ज़्यादा कि आप देख के हैरान हो जाओगे इतना कौन पैक करके भेजता है भाई। तो वीडियो टाइम लैप पे लगा रहा हूँ तो जल्दी से फटाफट इसको देख लो।